पंछी जंगलों में पाए जाते हैं। यह जंगली पंछी हैं। ये पंछी शहद खाना पसंद करते हैं। जंगलों की तेजी से कटाई के कारण शहद विलुप्त होता चला जा रहा है और इसी के कारण ये भी विलुप्त हो गए हैं। इस पंछी का नाम काकावाही है। यह पंछी 1963 में ही विलुप्त हो गया, क्योंकि यह जितने तेजी से शहर बढ़ रहे हैं उतने तेजी से जंगल की कटाई हो रही है और यह विलुप्त होते चले जा रहे हैं। यह सुंदर नारंगी रंग में रंगा हुआ पंछी होता है। यह देखने में बहुत ही खूबसूरत और मनमोहक पंछी होता है। यह मच्छरों की बीमारी के कारण और विलुप्त हो गए और जंगलों की तेजी से कटाई के कारण यह अपना घोंसला नीचे बनाने लगे और वहाँ पे बिल्ली इनके अंडों को नुकसान पहुँचाने लगे और वह इस कारण से यह विलुप्त होते